اسلام علیکم ناظرین، روشن خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آغاز کرتے حدیث مبارکہ سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی میں یہ تین باتیں ہوں وہ ایمان کی لذت سے بہرہ اندوز ہوگا۔ ایک یہ کہ اللہ اور رسول اسے سب سے زیادہ محبوب ہے، دوسرا یہ کہ محض اللہ کے لیے کسی سے دوستی رکھے، تیسرا یہ کہ اسے دوبارہ کافر بننا اس قدر ناگوار ہو جیسے آگ میں جھونکا جانا۔ حدیث مبارکہ بخاری شریف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو روٹی کا ٹکڑا گرا ہوا دیکھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اٹھا کر صاف کیا اور کھا لیا اور فرمایا، اے عائشہ، عزت دار چیز کی عزت کرو، جب اللہ کسی قوم کا رزق چھین لیتا ہے تو واپس نہیں کرتا۔ حدیث مبارکہ ابن ماجہ۔ آگے بڑھنے سے پہلے نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر۔ دوہرے قتل کے الزام میں تین نوجوانوں کی گرفتاری، قتل پرانی مخاصمت کا نتیجہ تھا، اے سی پی سدرشن کا بیان، کڑی سزا کو یقینی بنانے کا عزم۔ باجرٹی گووردھن نے کلیانہ لکشمی اور شادی مبارک چیکوں کی تقسیم کی، کہا کہ یہ حکومت کی انوکھی اسکیمات ہیں جو غریبوں کو راحت فراہم کرتی ہے۔ آخر مسلمانوں کو 12% تحفظات کم ملیں گے اور گرلز جونیئر کالج مالا پلی کب شروع ہوگا؟ کانگریس اقلیتی قائد کا سوال، کلکٹر کو دیا گیا محضر۔ ہریتا ہرم پروگرام میں ہر شخص حصہ لے اور شجرکاری کرے، کیونکہ درخت انسانوں کو پرفضا صحت بخش ماحول فراہم کرتے ہیں، ایم ایل سی وی جی گوڑ کی تلقین۔ اب پیش خبروں کی تفصیل۔ ایم ایل اے باجرٹی گووردھن کے ہاتھوں شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی چیکوں کی تقسیم، غریب استفادہ کنندگان نے یہ چیکس حاصل کیے، وزیر اعلیٰ اور ایم ایل اے کی زبردست ستائش کی۔ باجرٹی گووردھن نے کہا کہ ریاستی وزیر اعلیٰ غریب عوام کی فلاح کے لیے کئی ایک اسکیمات کو متعارف کروا چکے ہیں۔ دھرپلی کے منڈل پریشد آفس میں شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیم کے چیکوں کے غریب خاندانوں میں تقسیم کے لیے پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں مقامی رکن اسمبلی باجرٹی گووردھن نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں یہ چیکس استفادہ کنندگان کے حوالے کیے۔ انہوں نے اس پروگرام سے اپنے خطاب کے دوران کہا کہ جملہ 39,59,854 روپے مالیتی چیکس تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں ترقیاتی اسکیمات پر عمل آواری تیز رفتاری سے کی جا رہی ہے، ہر ایسے ترقیاتی کام انجام پا رہے ہیں جس کی ماضی میں نظیر نہیں ملتی۔ انہوں نے بتایا کہ ملک کی تاریخ میں کوئی ریاست اتنی تیزی سے ترقی نہیں کر سکی جو کہ آج تلنگانہ ریاست ترقی کر رہی ہے۔ ساتھ ہی وزیر اعلیٰ کے سی آر غریب عوام کی راحت کے لیے شادی مبارک، کلیانہ لکشمی، آسرا وظیفہ و دیگر کئی اسکیمات کو روب عمل لا رہی ہے۔ ایم ایل اے باجرٹی گووردھن نے دعویٰ کیا کہ عوام حکومت کی کارکردگی سے مطمئن ہے اور ٹی آر ایس سے وابستہ ہے۔ اس پروگرام میں کئی سرپنچ، ایم پی ٹی سیز اور ٹی آر ایس قائدین کی کثیر تعداد شریک تھی۔ دو دن قبل ہوئے دوہرے قتل کے الزام میں تین نوجوان گرفتار، پرانی مخاصمت اس بہیمانہ قتل کی وجہ، مزید افراد کے ملوث ہونے کا پولیس کو شک، سخت سزائے دلانے، اے سی پی سدرشن کا عزم۔ دو دن قبل دو نوجوان بھائیوں کا بہیمانہ قتل کیا گیا۔ گروہی تصادم کا یہ بدترین واقعہ تھا کیونکہ دونوں ہی گروہ کم عمر نوجوانوں پر مشتمل تھا۔ پرانی مخاصمت کھیل کے میدان میں نکالی گئی اور نرسنگ یادو اور پون کلیان یادو کو تلوار سائی اور اس کے ساتھیوں نے ہلاک کر دیا۔
ACP निजामाबाद M सुदर्शन ने सहाफत को तफसीलात बताते हुए कहा कि पुलिस ने इस दोहरे कत्ल में 3 नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया गया। उन्होंने बताया कि तलवार साई का मकतूल पवन कल्याण से झगड़ा हुआ था और इस तनाजे में मंसूबाबंद अंदाज में मोहलिक हथियारों से हमला करते हुए उसको और उसके भाई को हलाक कर दिया गया। पुलिस ने तहकीकात के बाद तलवार साई, जितेंद्र और संजय नामी नौजवानों को कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया। पुलिस इस कत्ल का बारीक बीनी से जायजा ले रही है और इसमें मजीद अफराद के मुलाविस होने के शक का इजहार किया जा रहा है। इम्कान है कि पुलिस जल्द ही इस मामले का खुलासा करेगी। ACP सुदर्शन ने कहा कि खातियों को सख्त सजाए यकीनी बनाई जाएगी। साई प्रसाद अलियास तलवार साई एंड मोगला महेंदर यादव वाल ब्रदर दात्मिक संजय अलियास नानी मुगर वर्चुअल पट्टी चटना दाने मैं इमीडियट अंड 302-27 302-34 IPC केस कट इन्वेस्टिगेशन स्पेषल टीम फॉर्म से CA Town नरेश गारु कृष्ण अंड इंका अदर टीम फॉर्म से వాళ్ళ ముగ్గురిని అరెస్ట్ చేశాము తల్వార్ సాయిలో మహేందర్ అండ్ సంజు అలియాస్ నాని ఈ మర్డర్ కు ముఖ్య ఉద్దేశం गर्ल्स जूनियर कॉलेज मालापल्ली में आखिर तालीमी इजाजत कब दी जाएगी? उबैद बिन हमदान का सवाल। उन्होंने जिला कलेक्टर को एक महजर पेश करते हुए ये सवाल उठाया और कहा कि आखिर 12% तहफुजात मुस्लिम तबके को कब दिए जाएंगे? अब 4 साल बीत चुके हैं। कांग्रेस अखिलती कायद उबैद बिन हमदान की क्यादत अखिलती कायदी ने जिला कलेक्ट्रेट पर धरना मुनजम किया और बाद अजान जिला कलेक्टर राम मोहन राव को प्रजावानी प्रोग्राम में अपना मुतालिबाती महसर पेश किया। उबैद बिन हमदान ने अपने बयान में रियासती हुकूमत पर इल्जाम आयद किया कि वो मुस्लिम मसाइल में कोई मुस्बित दिलचस्पी नहीं ले रही है और गैर महसूस तरीके से उर्दू का खात्मा करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने रियासती हुकूमत की तमाम फलाही स्कीमात को महज सतही स्कीमात करार दिया और कहा कि हुकूमत मुसलमानों का ठोस फायदा कराने के लिए संजीदा नहीं है। उन्होंने कहा कि हुकूमत की मुस्लिम मसाइल के तहत सट मोहरी का एक अदना सबूत मालापल्ली गवर्नमेंट गर्ल्स जूनियर कॉलेज बराए उर्दू मीडियम है। यहाँ मजबूत इमारत तामीर है और तमाम कानूनी मामलात की एक्सवी कर ली गई है और मौजूदा हुकूमत महज तालीमी इजाजत देती है, लेकिन 4 साल से मुतादित नुमाइंदगियों के बावजूद इस हसास मुतालबे को हुकूमत और मुकामी जिम्मेदार मुंतखबा कायदीन नजरअंदाज कर रहे हैं, जिसे हुकूमत और उसके नुमाइंदों की हकीकी मुस्लिम और उर्दू दोस्ती की हकीकत आश्कार हो रही है। उबैद बिन हमदान ने फिलफोर इस कॉलेज में तालीमी इजाजत फ्राहम करने का मुतालबा किया और बताया कि इस कॉलेज के ना होने की वजह से कई गरीब खानदानों की लड़कियां तर्क तालीम कर रही है। उबैद बिन हमदान ने 12% मुस्लिम तहफुजात फ्राहम करने के वादे को पूरा करने रियासती वजीर आला से मुतालबा किया। उन्होंने सवाल किया कि तहफुजात का वादा आखिर कब पूरा होगा, जबकि अब हुकूमत के 4 साल बीत चुके हैं। उबैद बिन हमदान मसाइल की अदम एक्सवी पर शदीद एहतजाज का इंतबाह दिया। इस मौके पर अकबर नवाजुद्दीन व दीगर कायदीन मौजूद थे। मालापल्ली गर्ल्स कॉलेज मूत पड़पिंद कांग्रेस हयामो स्कूल कटन जी गवर्नमेंट अंटे मुस्लिम एदो चुनाव पूल पेड़ का मे वाँ आ स्कूल कॉलेज वालू चेयर निरपेद पिलू ఏదో కాలేజ్ చదువుదాం అనుకుంటారు కానీ ఈ గవర్నమెంట్ ఖాళీ వాగ్దానాలకే అమలు చేస్తుంది। छोटे पौधे कल तनावर दरख्त बनेंगे और माहौलियाती आलूदगी का खात्मा करेंगे और इंसानों को सेहत बख्श फिजा फराहम करेंगे। लिहाजा हर शख्स ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाने की फिक्र करे। इंदलवाई मौजा गनराम में वीजी गौड़ की आवाम को तलखीन। इंदलवाई मंडल के मौजा गनराम में गौर संगम की जानिब से हरिताहरम प्रोग्राम का इनेखाद अमल में लाया गया। इस प्रोग्राम में MLC वीजी गौड़ MPDO सुरेंद्र ने मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत की और शजरकारी में हिस्सा लिया। बाद अजां विजिगौर ने यहां मुनाक़िदा इजलास से खिताब करते हुए बताया कि गन्नाराम मौजा में 3 एकड़ अराजी में जुमला 600 पौधे लगाए गए
और दूसरे मरहले में मजीद 1000 पौधे लगाए जाएंगे। विजी गौर ने आवाम से ख्वाहिश की कि वो शजरकारी प्रोग्राम में हिस्सा ले और ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाए, क्योंकि ये पौधे कल खदावर दरख्त बनेंगे और माहौलियाती आलूदगी के खात्मे का सबब बनेंगे और इंसानों को साफ व शफाफ और सेहत बख्श हवा फराहम करेंगे। विजी गौर ने कहा कि महज शजरकारी करने से कोई फायदा नहीं है, बल्कि हर शख्स जिम्मेदारी से इन पौधों की निगहदाश्त और तहफ्फुज़ करे, क्योंकि हमारे मुस्तकबिल का कीमती असासा है जो हम अपनी नस्लों को तोहफे में देंगे। एमपीडीओ ऑफिस पर ग्राम पंचायत मुलाजमीन का धरना। नूरजहां ने कहा कि उनके हुकूक पामाल किए जा रहे हैं, सख्त मेहनत के बाद महज 2000 तनख्वाह दी जा रही है। उन्होंने मुतालबा किया कि उन मुलाजमीन को मुस्तकिल मुलाजिमत दी जाए और 15000 रुपये तनख्वाह फराहम की जाए। धरना चौक निजामाबाद के करीब वाक़ एमपीडीओ ऑफिस के रूबरू ग्राम पंचायत वर्कर्स की जेसी की जानिब से धरना मुनज़्ज़म किया गया। इस धरने से खिताब करते हुए सीआईटीयू लीडर नूरजहां ने कहा कि ये वर्कर्स इंतहाई मेहनत और मशक्क़त से काम करते हैं, अपनी सेहत की भी उन्हें फिक्र नहीं होती। सर्दी गर्मी बारिश कुछ भी हो, वो अपनी खिदमत को अंजाम देते हैं और आवाम की खिदमत करते हैं, लेकिन हुकूमत उनके साथ नाइंसाफी कर रही है और इस मेहनत के सिले में उन्हें महज 2000 रुपये तनख्वाह दी जाती है, जो कि शर्मनाक बात है। उन्होंने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि उन मुलाजमीन के साथ इंसाफ किया जाए और उनकी तनख्वाहों को 15000 रुपये कर दिया जाए और साथ ही उनको मुस्तकिल मुलाजिमत फ्राहम की जाए। सम्मे नोटिस इवडं जरिगिंदी, जिल्लालल्लो सदस्सु जरपडं जरिगिंदी, वार्डलल्लो गल्लीलल्लो बस्तीलल्लो मीटिंग्लु पेट्टी चेप्पडं जरिगिंदी। अय्या ఏమీ లేదు, మేము మా కోరిక మాక్సిమం మేము అనేక సార్లు ధర్నాలు రాస్తో రోకోలు పోరాటాలు చేసినప్పటికీ ప్రభుత్వం కనీసం దిగి రావట్లేదు. మేము కోరుకునేది కనీస వేతనాలు అమలు చేయండి, ఏదైతే మా ఉన్నారో పర్మినెంట్ చేయండి, ఉద్యోగ భద్రత కల్పించండి. जिला कलेक्ट्रेट पर तेलंगाना जना समिति का धरना। 40 साल से काबिज किसानों से अराजियां छीन लेने पर बरहमी का इशार। उनके पास पट्टे मौजूद है, फिर महकमा जंगलात की कार्रवाई हैरत अंगेज है। गोपाल शर्मा का बयान। जिला कलेक्ट्रेट के रूबरू तेलंगाना जना समिति की जानिब से एहतजाजी धरना मुनज़्ज़म किया गया। इस धरने की क़यादत गोपाल शर्मा ने की। उन्होंने कहा कि श्रीकोना मंडल की मौजा गढ़कोल, दरपल्ली मंडल के मौजा रामड़गू और इंदलवाई मंडल के मौजा आसनपल्ली में गुज़िश्ता 40 सालों से ज़रई अराजियों पर ज़राअत करने वाले किसानों को अराजियों से महरूम कर दिया गया, जबकि ये लोग 40 साल से इस अराजी पर ज़राअत करते आ रहे हैं और उनके पास पट्टा जात भी मौजूद है और CLDP फंड्स भी उन्हें मंजूर हुए हैं। अब उनको अचानक इस अराजी से महरूम करना सरासर नाइंसाफी है। महकमा जंगलात के अहदेदारों की कार्रवाई को गोपाल शर्मा ने जाबिराना करार दिया और उनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। उन्होंने फिलफौर अराजियों को वापस कर देने का मुतालबा किया, बसूरत दिगर सख्त एहतजाज का इंतबाह दिया। इस धरने में जिला कन्वीनर प्रसाद मोहसिन बलाला व दिगर मौजूद थे। गल्फ रू पधक अमल परचाल कंप्यूटर लो भद्रपरुस्तुन्नारो अवन्नी कूडा तप्पुलु दोरिलेयि काबट्टि मैनुअल रिकॉर्ड कूडा साइमल्टेनियस गा मेंटेन चेस्ते राबोये कालंलो इक मुंदु तप्पुलु दोरलवु अनि चेप्पि कूडा तेलियजेस्तू मरि एदैते राष्ट्र प्रभुत्वं इंत पेद्द एत्तुन अवकतवकलकु पाल्पड्डदि काबट्टि ई रोजु ई धर्ना कार्यक्रमं निर्वहिस्ता उन्नां। सुभाष नगर में वाक़े एसटी गर्ल्स हॉस्टल में सारिक दाखिल, तालिबात ने हंगामा मचा दिया। उनकी चीख पुकार पर लोग मुतवज्जे हुए और एक सारिक को गिरफ्तार कर लिया, जबकि दूसरा फरार होने में कामयाब हो गया। शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया और तहकीकात कर रही है। सुभाष नगर निजामाबाद में वाक़े एसटी हॉस्टल फॉर गर्ल्स में कल रात 12:46 नामालूम सारिकीन दाखिल हुए, जिससे हॉस्टल में हंगामा आराई मच गई। तालिबात के चीख पुकार से सारिकीन बौखलाहट का शिकार हो गए और फरार होने की कोशिश करने लगे। जो सारिक हॉस्टल में दाखिल हुआ था वो फरार होने में कामयाब हो गया और जो उसकी मदद के लिए साथ था वो पकड़ा गया। उसको एक कमरे में कैद कर दिया गया और पुलिस को इत्तला दी गई। थर्टन ने इस तारीख को तहवील में लिया और मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया। पुलिस इसको दूसरे जाविये से भी देख रही है। प्रिंसिपल ने चोरी के खदशे का इजहार किया। वाशरूम कर लेना अब एवरो गोड़ दुंगतना भयपड़ी लोपड़ के लिए
డోర్ పెట్టుకున్నాం, వచ్చి డోర్ కొట్టిండు. ఎవరు అనన్నా చెప్తలేడు, వచ్చి డైరెక్ట్ చాక్ తీసి మాకు భయపెడుతున్నాడు. మేమందరం ఒక సైడ్కి ఉండి అందరం భయపడి ఒక దగ్గర ఉన్నాం. మేడంకి కాల్ చేసినాం, పోలీస్కి కాల్ చేసినాం. వాడు భయపడి విండోస్ నుండి చూస్తున్నాడు. దాదాపు ఎంతమంది ఉన్నారు ఆ వ్యక్తులు? ఎంతమంది వ్యక్తులు ఉన్నారు? ఒకడే వచ్చింది, ఒకతను. جز وقتی آؤٹ سورسنگ الیکٹریسٹی ملازمین کا احتجاج تیسرے دن کی تکمیل کر چکا ہے. ایم ایل سی آکولا للیتا نے ان سے اظہار گانگت کیا اور کہا کہ حکومت ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کے لیے سنجیدہ نہیں ہے. گزشتہ 3 دن سے محکمہ الیکٹریسٹی کے کانٹریکٹ اور آؤٹ سورسنگ ملازمین ورنی چوراہے پر واقع الیکٹریسٹی پرگتی بھون پر دھرنا دیتے آ رہی ہیں. آج اس احتجاجی کیمپ پر پہنچ کر ایم ایل سی آکولا للیتا نے احتجاجی ملازمین سے اظہار گانگت کی اور اپنے ممکنہ تعاون کا تیقن دیا. انہوں نے ریاستی حکومت سے مطالبہ کیا کہ حکومت اپنے انتخابی وعدوں کی تکمیل کرے اور ان ملازمین کو مستقل ملازمت فراہم کرے. انہوں نے حکومت کی نیک نیتی کو مشکوک بتایا اور کہا کہ ان ملازمین کے مسائل کے یکسوئی میں حکومت سنجیدہ نہیں ہے. అండగా ఉంటామనేసి ఈరోజు మేము రావడం జరిగింది. మేము కాంగ్రెస్ గవర్నమెంట్ అధికారంలో ఉన్నప్పుడు మేము వీళ్ళకు రెగ్యులరైజ్ చేశాము, ఎన్నో తీసుకున్నాము ఎంప్లాయీస్ని. కానీ వీళ్ళు అసలు రెగ్యులరైజ్ చేస్తలేరు, మళ్ళీ ఎవరో పిటిషన్ వేశారు కోర్టులో అనేసి దానికి రిప్లై కూడా ఇవ్వలేదు. తప్పకుండా వీళ్ళకు మా గవర్నమెంట్ వచ్చిన తర్వాత రెగ్యులరైజ్ కంపల్సరీ చేస్తూ వీళ్ళకు శాలరీస్ కూడా పెంచుతామనేసి మేము చేసాం. آدرش گورنمنٹ اسکول کے طلبہ دور دراز موضوعات سے آتے ہیں. بسوں کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے یہ مشکلات سے دو چار ہے. بس کی سہولت فراہم کرنے بی وی ایس تنظیم نے مطالبہ کیا اور تحصیل آفس رنجل پر دھرنا منظم کیا. رنجل منڈل تحصیل آفس کے روبرو بی وی ایس نے دھرنا منظم کرتے ہوئے اسکولی طلبہ کے لیے بس کی سہولت فراہم کرنے کا مطالبہ کیا. بی وی ایس کے ضلع کنوینر لوکیش گوڑ نے کہا کہ آدرش سرکاری اسکول کے طلبہ دیگر معزجات سے تعلیم کے حصول کے لیے اس اسکول کو آتے ہیں. ان کو آمد رفت میں بے شمار مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اپنے گاؤں سے اسکول آنے کے لیے طلبہ کو 2 گھنٹے سے زائد وقت ضائع کرنا پڑ رہا ہے. لہٰذا طلبہ کو اسکول کے وقت سے 2 تا 2.5 گھنٹے قبل گھر سے نکلنا پڑتا ہے اور واپسی میں بھی یہی صورتحال رہتی ہے. لہٰذا ان طلبہ کے لیے بس کی سہولت انتہائی لازمی ہے. اس پروگرام میں بی وی ایس کے مقامی صدر راکیش و دیگر موجود تھے. اختتام سے قبل نظر ڈال دے ہیڈ لائنز پر. دوہرے قتل کے الزام میں 3 نوجوانوں کی گرفتاری. قتل پرانی مخاصمت کا نتیجہ تھا. اے سی پی سدرشن کا بیان. کڑی سزا کو یقینی بنانے کا عزم. باجرڈی گووردھن نے کلیانا لکشمی اور شادی مبارک چیکوں کی تقسیم کی. کہا کہ یہ حکومت کی انوکھی اسکیمات ہیں جو غریبوں کو راحت فراہم کرتی ہے. آخر مسلمانوں کو 12% تحفظات کم ملیں گے اور گرلز جونیئر کالج مالا پلی کب شروع ہوگا؟ کانگریس اقلیتی قائد کا سوال. کلکٹر کو دیا گیا محضر. ہریتا ہرم پروگرام میں ہر شخص حصہ لے اور شجرکاری کرے کیونکہ درخت انسانوں کو پرفضا صحت بخش ماحول فراہم کرتے ہیں. ایم ایل سی وی جی گوڑ کی تلقین. تو یہ تھی خبروں کی تفصیل. مزید خبروں کے ساتھ پھر ملیں گے. دیجیے اجازت. خدا حافظ.